हाय फ्रेंड्स, मैं आपको आज एक कमाल की एप्लीकेशन के बारे में बताने जा रहा हूँ, जिसे शायद तक आप जानते होंगे या ना जानते हो, लेकिन मैं बता रहा हूँ आपको। आपको उससे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो लाइक कर दीजिए। ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पर उपलब्ध होगी। विंग है इसका नाम, सर्च करें। ये मेरा सर्च किया हुआ था पहले से ही। ये रही एप्लीकेशन, आपको प्ले स्टोर में अवेलेबल है, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। एप्लीकेशन ओपन करते हैं। ये मेरे सारे कॉन्टैक्ट्स हैं जिसमें सबके गाने सेट कर रखे हुए हैं, तो आप इस टाइप के गाने सेट कर सकते हो, जैसे माई रिंगटोन दिस। इस टाइप से हर एक कॉन्टैक्ट में आप सेव कर सकते हो। जैसे आप ये ध्यान रखिए, ये मेरे मोम का पर ये सॉन्ग लगा हुआ है, तो आपको मैं टेस्ट दिखाऊंगा। जैसे मैं अपने मोम के फ़ोन से कॉल करूंगा तो आपको पता चलेगा कि ये काम करती है एप्लीकेशन या नहीं। इस टाइप से आप इसमें सॉन्ग भी सुन सकते हो, नए नए जो अभी लॉन्च हो रहे हैं। चेंज करना हो कुछ नहीं, आपको टिक करना है एक बार। और आपको ये रिंगटोन सेट करनी हो तो कुछ नहीं, ये ब्लू आइकॉन दिख रहा है, उस पर टिक करो और जिस कॉन्टैक्ट पे आपको ये सेव करना है नंबर, ये सॉन्ग, उस पर आप सेट लिखा हुआ है, उस पर क्लिक करो, सेट हो जाएगा। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, आकाश, टिक किया, हो गया। आपको कुछ नहीं करना है। और आपको मैं टेस्ट दिखा देता हूँ ये वर्क करती है एप्लीकेशन की नहीं। अपने दूसरे फ़ोन से कॉल करता हूँ। इस टाइप से आपकी रिंगटोन सेट हो जाएगी। थैंक यू फ्रेंड्स, मेरा वीडियो लाइक करो और चैनल सब्सक्राइब करो।